क्यों मार रही है पटाखे? तुम बताओ। एक तो मिसिंग तो किसी वजह से है ना, ये बता रहा हूँ। पटाखे मारी और मिसिंग क्यों कर रही है गाड़ी? एक तो ये जाम है, ठीक है। दूसरे नंबर पे इसके अंदर जो गैप हम देखते हैं ना, पॉइंट वाला गैप, गौर करो वो नहीं है, है? हाँ नहीं है, ये भी वजह हो सकती है। दूसरे नंबर पे इसकी एक तो जाम है, ये जंगा हुआ है, इसके अंदर कचरा आ जाए फिर भी पटाखे मार सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। और चौथे नंबर पे से करंट ज़्यादा हो या कम हो फिर भी मार सकती है। और ये अभी जंगा हुआ है, तो अभी हम इसे वॉश भी करेंगे। वॉश करने के बाद इसे फिर हम इसे लगा के चेक कर लेते हैं अभी इसका क्या इशू है, क्योंकि अभी मिसिंग ज़्यादा कर रही है ना गाड़ी। इसके अलावा मिसिंग की वजह से इसकी पेट्रोल एवरेज भी नहीं है, एवरेज नहीं है, और प्लग भी काले कर रही है। ठीक है, अभी हम इसे चेक करते हैं। इधर ले आओ, इसके साथ ले आओ। इसके अंदर ये देखें, इसके अंदर गैप बिल्कुल ही ना होने के बराबर है, थोड़ा बहुत है, लेकिन वो एक साइड से कचरा फंस जाता है और दूसरी साइड से गैप इसका आ रहा है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर, ये ऐसे, ये यहाँ पर ऐसे, ये देखें, ये वाली जगह पे यहाँ पर कचरा है, जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही है और पटाखे भी मार रही है। सिलेंसर से पटाखे की आवाज़ आती है, तो इसी वजह से ही आ रही है। अभी हम इसे सेटिंग करेंगे, वॉश करेंगे, फिर आपसे चेक भी कराएंगे आपको। तो अभी आप ये देख सकते हैं, रोक लो, खोलेंगे, रोक लो, है। अभी हम इस डिस्ट्रीब्यूटर का खोलेंगे। डिस्ट्रीब्यूटर खोलने के बाद हम इसे फिर चेक करेंगे। ये टाइट करना है, याद रहना। इसके बोल्ट हम लूज कर लेते हैं। एक मिनट, रोकी थी, बन रही है। दूसरे नंबर पे इसका ये मसला है, ये आप देख सकते हैं। इधर आओ भाई, ये इसके अंदर लचक ही नहीं है, लचक ही ख़त्म हो गई है। डिस्ट्रीब्यूटर ये कप है इसका, ये ऊपर नीचे ही नहीं हो रहा। जब ये ऊपर नीचे नहीं होगा तो इसने इसे दबा के ही रखना है इसको। इसका ख़ास अक्सर वजह नहीं बनती, बाज़ को ये शॉर्ट भी करता है। शॉर्टिंग की वजह से ये गाड़ी फिर पटाखे मारेगी, इसकी वजह से गाड़ी मिसिंग भी करेगी। और दूसरे नंबर पे इसके जो ये दाने हैं, इनके अंदर कचरा भी आ जाता है, और कचरे की वजह से इसका जो रूटर है वो सही करंट नहीं निकालता, और करंट या ज़्यादा निकालता है या बिल्कुल कम निकालता है, तब भी गाड़ी इसकी मिसिंग करेगी। अब हम ये क्या करेंगे, इसका ये डिस्ट्रीब्यूटर का आप चेंज करेंगे। दूसरे नंबर पे इसका ये हम रूटर चेंज करेंगे। तीसरे नंबर पे हम इसका ये डिस्ट्रीब्यूटर की सेटिंग करेंगे, इसे वॉश करेंगे, इसके करंट के अंदर जो भी मसला है इसे हम हल करेंगे। इंशाल्लाह ये गाड़ी ठीक हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं, इसका ये भी जाम था, इसे अभी हमने ऑयल दिया है। पहले इसे हमने स्प्रे से वॉश किया है, ये देखें। स्प्रे से वॉश करने के बाद हमने फिर इसे कपड़ा मारा है, और कपड़ा मारने के बाद ये देखें हम, ये इसका ये जाम है, ये देखें, ये अंदर से घूम बड़ी मुश्किल से रहा है, ये बड़ी मुश्किल से घूम रहा है, जिसकी वजह से ये गाड़ी लोड ले रही है। ये देखें, हम इसे अब थोड़ा सा ऑयल देंगे, ये देखें, ये अब हमने ऑयल दिया, अब ये फ्री हो गया है, ये बिल्कुल ही फ्री है, और ये माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। अब हमने इसे वॉश कर लिया है, ये बिल्कुल ओके हो गया है। अब इसके अंदर जो करंट का मसला था वो इंशाल्लाह ओके हो गया। अब ये पटाखे भी गाड़ी नहीं मारेगी। आप ये देख सकते हैं, आ गए हैं इसके अंदर। अब ये देखें, ये इसके अंदर अब गैप भी आ गया है, ये देख सकते हैं आप, ये देखें, ये इसके अंदर जो था अब वो गैप भी आ गया है। तो अभी हम आपको इसके गेज लगा के इसे फिर चेक कराएँगे, और फिर आपसे बताते हैं कि इसे क्या करना है। ये देखें, अब हम इसे गेज से चेक करेंगे। ये देखें, ये वाली गेज है, 8 नंबर की गेज है, और इसके अंदर गैप, इसका मतलब बिल्कुल बराबर है। अगर बराबर नहीं होता तो ये गेज नहीं जाती। आप ये देख सकते हैं, हमने गेज अंदर फंसाई हुई है, और ये बिल्कुल ही ठीक इसका बराबर जर्मन गैप है। अब बिल्कुल ही माशाल्लाह से ओके हो गया। हम इसके बाद ये करेंगे कि इसका जो हम एक डिस्ट्रीब्यूटर चेंज करेंगे, कप चेंज करेंगे। दूसरे नंबर पे इसका जो पुराना रूटर है, पीछे हो गई, पुराना जो रूटर है वो चेंज करेंगे, ठीक है। और इसलिए इसका एक नया कप आया हुआ है, ये देखें, ये हम इसका नया कप लगाएंगे। इसके ऊपर क्या है कि ये थोड़ा सा जंग लगा हुआ है, और ये बिल्कुल न्यू है, ठीक है। और दूसरे नंबर पे इसका ये रूटर है पुराना, और अब हम इसका ये रूटर भी नया लगाएंगे इंशाल्लाह। ये रूटर और नया लगाने से इंशाल्लाह गाड़ी ओके हो जाएगी, और जो भी इसका मिसिंग का मसला है वो भी हल हो जाएगा, और इसकी एवरेज भी ठीक हो जाएगी।